ओके सो हेलो एवरीवन, दिस इज तनय हियर एंड वेलकम बैक टू द चैनल। और आज का जो वीडियो है वो बेसिकली एक बाइक के प्रॉब्लम पे वीडियो है। अब इसमें क्या प्रॉब्लम है कि जो इसका स्पीडोमीटर है ना, वो एकदम कट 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 कर कर ऐसी नॉइज़ करता है, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या होता है कि मेरे को भी स्टार्टिंग में लगा कि मेरी विंडशील्ड आवाज़ कर रही थी। मैंने विंडशील्ड में साइड में ऐसे कपड़े फंसा के देखे तो भी आवाज़ कंटिन्यूसली आ रही थी। तो फिर मैंने क्या थोड़ा सा देखा, नोटिस करा भाई कहाँ से आवाज़ आ रही। तो मुझे पता पड़ा कि स्पीडोमीटर है, उसके पीछे एक से रबर लगे होते हैं ताकि विंडशील्ड वाइब्रेट करे तो आवाज़ ना आए, ठीक है। सीन ये है कि मैंने जब बाइक ली थी ना, उसके हफ्ते 2 हफ्ते बाद ही प्रॉब्लम आनी शुरू हो गई थी। और उस रबर की जब मैंने हालत देखी ना, तो मुझे लगा भाई साहब ये क्या सेकेंड हैंड बाइक बेचेगा मेरे को। तो रबर बिल्कुल ही गया हुआ है, तो बिल्कुल ही ख़त्म हुआ रबर है वो। तो अभी मैं जा रहा हूँ बस शोरूम, ऑल दो 5:30 बज रही है, बहुत लेट हो गया मैं। तो इफ इन केस अगर वो अभी चेंज कर दे रबर तो वेल एंड गुड, नहीं तो फिर कल परसों तो कराना ही है। और अभी मैंने जहाँ पे भी देखा ना, तो ये प्रॉब्लम के रिलेटेड कोई भी वीडियो नहीं है ऑनलाइन, ठीक है। और मोस्टली जितनी भी हिमालयन है यहाँ पे, उन सब में आवाज़ आ रही है। उनको पकड़ में नहीं आ रही प्रॉब्लम क्या है। वो सब विंडशील्ड को देखते हैं, विंडशील्ड हटा देते हैं, और उसके बाद भी आवाज़ कंटिन्यू होती है, तो उनको पता पड़ता नहीं है किस चीज़ से आ रही है। तो यहाँ पे अगर आप देख सकते हो तो ये जो रबर लगा हुआ है ना, ये आवाज़ करता है। तो बस ये चेंज कराना आया हूँ मैं भी। ये रख दूँ, ये है ना, ये वाले यहाँ पे पीछे, ये बिल्कुल घिसे में पड़े। इसके पीछे जो रबड़ लगे हुए हैं, ये हाँ, ये वाले रबड़, ये इधर का भी पूरा घिसा हुआ है, इधर का भी गया हुआ है। ऐसे देखो निकला हुआ है। ये तो ऊपर का पार्ट है बेसिकली, जो ऐसे नीचे था ना, देखो ऐसे कट गए थे। अभी लाइट पे दिखाता हूँ आपको, देखो ये तो ऊपर का पार्ट है। ये जो नीचे से पार्ट थे पूरे कट गए थे और वाइब्रेट करके आवाज़ कर रहे थे। चलो अब नए लग रहे हैं, तो ऐसे भी तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो हो गया अपना काम, और 90 रुपये का बिल बना है। तो ये जो पार्ट होते हैं, रबर पार्ट जितने भी होते हैं सब, या फिर लाइट वाइट का जो पार्ट होता है ना, जैसे मतलब बल्ब, और वो चार्जेबल होते हैं। उस पर लेबर और वो पार्ट का जो चार्ज होता है वो भी लगता है, दोनों लगते हैं। तो ये चीज़ ध्यान रखना। और बिल की आपको फ़ोटो आ जाएगी, पार्ट नंबर लिखा आ जाएगा। पार्ट नंबर मैंने वो बता भी दिया वीडियो के अंदर। तो आपको अगर ये दिक्कत आए तो आप चेंज करा सकते हो, देख लेना। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो लाइक कर देना, और लाइक कर रहे हो सब्सक्राइब नहीं करो तो फिर मज़ा कैसा आएगा यार। सब्सक्राइब भी कर देना, और मिलते हैं ऐसे ही किसी अच्छे से वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय। मैं जा रहा हूँ चाय पीने, बस ऐसे इच्छा हुई तो बता दिया। चलो बाय बाय।